हो? लीड आवाज तो उधर पे काटो रिमोट। ये क्या हुआ हैं? अब क्या ठीक करोगे आप? क्या कर रहे हो? मैंने कुछ नहीं किया। नहीं आप देखिए क्या हो गया? ये तो भागने पड़ेंगे तब आएंगे। अब कौन सिस्टम मिल गया? अरे यार ठीक कर दिया। क्या कर रहा है? स्वस्तिक क्या कर रही हो तुम? कर क्या है? तो दांत दो। स्वास्तिक क्या कर रहे हो? हाँ स्वस्तिक क्या कर रहे हो तुम? कर क्या रहे हो? 1 मिनट क्या? अरे बताओ तो, चाह क्या रहे हो? क्या कर रहे हो? क्या करना चाह रहे हो? डबल वीडियो सिस्टम। डबल वीडियो सिस्टम, ये क्या होता है? वीडियो की ऑडियो? मुझे तो कुछ पता ही नहीं। डबल ऑडियो सिस्टम कर रहा है कि टीवी के गाने टीवी में बजेंगे, स्पीकर में बजेंगे, ऐसा होगा क्या? और फिर डीजे और लाइटनिंग में चलेगी? इसका इससे कनेक्ट हो जाएगा। ओके। इन दोनों का और लाइट का भी सिस्टम करोगे इसमें? और लाइट का सिस्टम भी करोगे? रुको 1 मिनट, आप तो रुक ही जाओ 1 मिनट। फिर क्या होगा स्वस्तिक? हाँ लाइट आ गई। अरे वाह वाह वाह, वेरी गुड, लाइट आ गई। और जो इसमें रेडियो था वो नहीं चलेगा अब? नहीं। ओह बीच वाले चल में से रेडियो चल जाता है, बीच में से चला के। चल तो रहा है। ये स्पीकर मैंने फेंक दिया दोबारा। अरे वाह, ओह, कोई नहीं कोई नहीं। कोई बात नहीं, सही चल रहा है। लेकिन अब क्या करना है? अंधेरा आ रहा है, बिल्कुल दिख नहीं रहा इसकी शक्ल। रिकॉर्डिंग कर रहे हो क्या मेरी? नहीं, फोटो ले रहे थे, वो ले ली। आपका एक्सपेरिमेंट साइंस एग्जीबिशन में भेजेंगे ना? क्यों? अब क्या हुआ इसमें? क्या हुआ? अब क्या कर रहे हो? फॉल्ट आ गई? बेटा आराम से बैठा थोड़ा सा।